कहते हैं एबटाबाद और न्यूमरी के बीच गलियात की उन घनी पहाड़ियों में नमल नदी के उस पार एक जंगल है, काला छना। वो जगह जहाँ दिन के वक्त भी साया सा छाया रहता है, दरख्तों पर जैसे वक्त थम सा जाता है, हर शाख हर पत्ती बेहरकत। इसी इलाके में डूंगा गली के एक पुराने खामोश गांव में रहती थी 18 साला ज़ूनी। नर्म मिजाज, खामोश सी, अपने बीमार बाप के साथ एक कच्चे घर में रहती थी। रोज़ाना दवा के लिए वो नदी पार करके काला छिन्ना जंगल में जड़ी बूटियां चुनती थी, तन्हा, खामोश, मोहतात। फिर एक दिन जब वो नदी पार कर रही थी, एक अजीब सी खुशबू ने उसके कदम रोक दिए, जैसे किसी ने जंगल की सांसों में कुछ घोल दिया हो। जंगल में कदम रखते ही फजा बदल गई, परिंदे खामोश, दरख्त साकित और हवा में एक सर्द सरगोशी, जैसे किसी ने उसका नाम पुकारा, ज़ूनी। वो रुक गई। सामने धुंध के पार एक नौजवान नमूदार हुआ, लंबे स्याह बाल, सदियों पुराना सफ़ेद लिबास और आंखें गहरे खून की तरह सुर्ख। उसने कहा, मेरा नाम सिरहान है, मैं आशिक हूँ, सदियों से कैद, मगर तुमने मुझे जगा दिया है। सिरहान ने बताया कि वो मोहरा दर्रा के एक दरवेश के हाथों काला छिन्ना जंगल में कैद हुआ था, लेकिन ज़ूनी की मौजूदगी ने उसकी जंजीरों को तोड़ दी। वो उसे हर रात मक्कशपुरी की ढलवान पर बुलाने लगा, वही ढलवान जहाँ पुराने लोग कहते हैं कि जिन्नात का बसीरा है। ज़ूनी उसकी बातों में आती गई। उसकी आंखों में कुछ ऐसा था जिसे वो समझ नहीं सकी। गांव वालों ने उसे रोका, डराया, समझाया, बच्ची, काला छिन्ना में साए रहते हैं, नदी के उस पार न जाना। लेकिन इश्क अंधा होता है। फिर एक रात जब ज़ूनी के बाप की हालत बिगड़ गई, वो दोबारा दवा लेने जंगल की तरफ निकली। रास्ते में सिरहान मिला। उस बार उसकी आंखें और ज्यादा सुर्ख थीं, उसकी आवाज में सर्द धमकी सी छिपी थी। उसने कहा, आज की रात नदी खून मांगेगी। ज़ूनी पीछे हटी, इनकार किया और दवा लेकर वापस गांव पहुंची। लेकिन गांव सुन था, हर दरवाज़ा बंद, सिर्फ एक घर रोशन, उसका अपना। वो अंदर गई और उसका दिल दहल गया। उसका बाप फर्श पर बेजान पड़ा था और दीवार पर खून से लिखी तहरीर थी, मोहब्बत की कीमत चुकानी पड़ती है, अब तुम मेरी हो हमेशा के लिए। कहा जाता है आज भी नमल नदी के किनारे रात के सन्नाटे में किसी लड़की के रोने की आवाज़ आती है और फिर अचानक खामोशी छा जाती है। सिरहान के साए से बच के रहना, क्योंकि आशिक जिन सिर्फ जिस्म नहीं, रूह भी साथ ले जाता है।